बंदर और कबूतर सारा गन्ने का जूस पी जाते हैं। फिर बंदर कबूतर को मारता है। कबूतर डर के मारे एक पपीता का पेड़ लगाता है और बहुत सारा पानी डालता है। अब पेड़ बड़ा हो जाता है और फिर कबूतर पेड़ से पपीता तोड़कर ट्रैक्टर में भर कर ले आता है। बंदर सारे पपीता खाता है, फिर भी पेट नहीं भरता तो कबूतर बंदर को उठाकर एक केला के बगीचे में पटक देता है। बंदर मजे से केला खाता है और कबूतर रोने लगता है। अगर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया तो कबूतर फिर से रोएगा।